Assalamu alaikum to all the participants. Thank you very much for making the time and joining us. I'm Usman Qureshi and I'm basically from the business team of the organization. I'm just here to extend a little note of welcome and a very brief overview about ICT trainings. We have been into technology trainings for over a decade now. और इस दौरान में हम लोगों ने सिस्को, माइक्रोसॉफ्ट, अमेज़न, नेटवर्क ऑटोमेशन विच इज एसेंशियली पाइथन, इन एवेन्यूज के अंदर आजकल अपने आप को बहुत ज़्यादा एस्टैब्लिश किया है. और टॉकिंग अबाउट सिक्योरिटी, नेटवर्क सिक्योरिटी हैज़ ऑलवेज बिन एन एलिमेंट ऑफ ग्रेट इम्पोर्टेंस. और हर दौर में आप लोग फुली अवेयर हैं कि इसकी डायमेंशंस जो हैं वो चेंज होती रहती हैं, एंड हेंस the solutions also keep on evolving. So the topic we've picked up for today is the identity service engine designed by Cisco, and my colleague Mr. Fakhar Mirza, who's also the technical director on the board, is going to run this overview. And once the presentation is done, we will also have a dedicated session for question and answers. So thank you very much once again on behalf of the company for joining us, and I would request Fakhar to please come over and take charge. Thank you. Assalamu alaikum everyone and welcome to this ICE. I hope you can all hear me loud and clear. Humne aapka jo माइक है उसको म्यूट रखा हुआ है, बट इन केस समबॉडी नीड्स टू आस्क क्वेश्चन विद इन द सेशन, आप चैट यूज कर सकते हैं, और एल्स वी हैव अ डेडिकेटेड क्यू एंड ए स्लॉट इन द एंड ऑफ दिस सेशन. लेट्स स्टार्ट. आज की हमारी डिस्कशन जो है दैट इज अबाउट सिस्को आइडेंटिटी सर्विस इंजन. ये एक प्रोडक्ट है सिस्को की, और इसका सिक्योरिटी लैंडस्केप में एक काफ़ी कलीदी किरदार है. व्हाट इज द रोल ऑफ आइस दैट वी आर गोइंग टू डिस्कस टुडे. आज के जो सेशन ऑब्जेक्टिव्स हैं उसमें द फर्स्ट एजेंडा टुडे ऑन कार्ड इज द सिस्को आइस सॉल्यूशन ओवरव्यू. आइस के सॉल्यूशन के बारे में बात करेंगे, देन वी विल टॉक अबाउट अंडरस्टैंडिंग सिस्को आइस आर्किटेक्चर, एंड ऑब्वियसली द कोर्स विच वी आर गोइंग टू स्टार्ट उसकी हाइलाइट्स, कि उसमें हम क्या कवर करेंगे, व्हाट विल बी द लैब सिनेरियोस, विच एरियाज आर वी गोइंग टू डिस्कस इन दैट हैंड्स ऑन अ वेरी एक्साइटिंग कोर्स, वो हम उसके बारे में लास्ट पार्ट में डिस्कस करेंगे. So let's have an introduction of ICE. Most of you must have seen this slide in our promotional video as well, cyber threats matrix. काफी important है, इसी से start लेना होगा. As you all know कि जो threats हैं उनको आप 2x2 के matrix में divide कर सकते हैं to categorize them. Threats can be of or attacks I would say can be of two types, active or passive. Active attack means jahan attacker jo hai wo aapke network ke upar actively attack kar raha hota hai in the form of denial of service, in the form of modification of data or stuff like that. Yani there is somebody who is there actively targeting your assets. These types of attacks are called active attacks. Then we have another type of attack which is called passive attack. Passive attacks wo attack hain jiske andar attacker is not physically or actively pursuing the target. Wo ho sakta hai kisi bot ko on kar de aur usse aapki पोर्ट्स की रैकी करता रहे, सो दैट ही कैन लेटर ऑन लॉन्च एन एक्टिव अटैक. सो मोस्टली पैसिव अटैक जो है दिस इज अबाउट
It is about basically, you know, sniffing, I would say, eavesdropping. So, and another vertical or the category of attacks is internal and external. ये भी एक और राय है attacks को देखने की. Internal वो attacks हैं जो आपके network के अंदर से launch होते हैं, और external वो attacks हैं जो आपके network के बाहर से launch होते हैं. So, अगर हम इसको 2x2 के मैट्रिक्स में डिवाइड करें तो हमारे पास एक्सटर्नल अटैक हो सकता है जो कि एक्टिव है, एक्सटर्नल अटैक हो सकता है जो कि पैसिव है, इंटरनल अटैक एक्टिव हो सकता है, इंटरनल अटैक पैसिव हो सकता है. अब अगर क्वेश्चन किया जाए कि यहाँ पे सबसे ज्यादा जो डेंजरस अटैक है वो कौन सा है, और सबसे ज्यादा क्रिटिकल टाइप ऑफ अटैक कौन सी होगी, 1, 2, 3 और 4, तो आई एम श्योर हम सब they have more privilege to access your assets. So if an insider is launching an attack, then that attack is obviously going to be ending in success. There is more probability of it. At the same time, jo active attacks hain, obviously they disrupt your network, they degrade your services. So we can say that active and then internal attacks, jo ke kafi zyada dangerous hain kisi bhi network ke landscape ke liye, inka सेगमेंटेशन में जो हम काम करते हैं, वी ऑल नो कि हम अपने नेटवर्क को जोन्स में डिवाइड कर देते हैं. वी मार्क वन जोन एज एक्सटर्नल जोन एंड वी मार्क रेस्ट ऑफ द जोन्स एज वेरियस टाइप्स ऑफ इंटरनल जोन्स, और इन दोनों के दरमियान में हम एक सिक्योरिटी की लेयर इंट्रोड्यूस करते हैं जिसको हम कह सकते हैं कि ये सिक्योर पेरीमीटर है. अब किसी ने इंटरनल से एक्सटर्नल जाना है या एक्सटर्नल से वापस इंटरनल आना है, उसको इस सिक्योर पैरामीटर से गुजरना होगा, और इस सिक्योर पैरामीटर में हमने कंट्रोल्स लगाए हुए होंगे. दिस इज टिपिकली द वे वी ट्राई टू डिफेंड ऑल दोज फोर कैटेगरीज ऑफ अटैक्स जो कि हमने अभी प्रीवियसली डिस्कस किए. बट क्या ये काफी है, क्या इसी सेगमेंटेशन के आर्किटेक्चर से हम अपने अपने जो कंपनी अपने ऑर्गेनाइजेशन के सिक्योरिटी पोर्टफोलियो को कह सकते हैं कि ये सिक्योर है, स्पेशली कंसिडरिंग द एवोल्यूशन इन इन टुडेज नेटवर्क्स जहां काफी और तरह की डिवाइसेस और काफी ज्यादा तादाद में आकर कनेक्ट हो रही हैं. तो ये एक क्वेश्चन है जिस पर हम अभी थोड़ी देर में बात करते हैं. अच्छा, किसी भी ब्रीच की अगर एनाटॉमी के बारे में बात की जाए, यानी आपके इल्म में होगा कि अटैक इज जस्ट एन अटेम्प्ट टू बाईपास द सिक्योरिटी मेजर्स. ये कोशिश का नाम है अटैक. इट डज नॉट रियली मीन कि अगर किसी कंपनी पर या किसी ऑर्गेनाइजेशन पर अटैक आया तो उस अटैक के नतीजे में कोई नुकसान भी हुआ होगा, ये जरूरी नहीं है. अटैक आया, ओके फाइन, रोक दिया गया, उससे कोई डैमेज नहीं हुआ, तो इसको डिफरेंट अटैक किसी नेटवर्क में या किसी ऑर्गेनाइजेशन में डैमेज का बायस बन जाए तो उसको फिर हम अटैक नहीं कहते, उसको हम फिर ब्रीच कहते हैं. सो ब्रीच मींस कि आपके नेटवर्क की जो भी सिक्योरिटी मेजर्स थी, अटैकर उसको बाईपास कर गया और अब वो आपकी एसेट के फुल कंट्रोल पे है और अब वो जो चाहे उसके साथ कर सकता है. तो हम देखते हैं कि किसी भी ब्रीच की एनाटॉमी क्या होती है, किस तरह से एक ब्रीच अकर होता है. तो यूजुअली ऐसा होता है कि जो अटैकर है वो सबसे पहले आपकी रैकी करता है, वो रेकनाइसेंस करता है.
अब रेकी करने के लिए आजकल बेतहाशा प्लेटफॉर्म्स अवेलेबल हैं। डेटा प्राइवेसी तो आप बखूबी जानते हैं कि अब गुजरे दिनों की बात लगती है, हमारे हम में से किसी के भी बारे में बहुत सारी इंफॉर्मेशन अब इंटरनेट के ऊपर इजी एक्सेस में है ड्यू टू सोशल मीडिया और स्टफ लाइक दैट। तो ये अटैकर्स भी उन्हीं प्लेटफॉर्म्स की मदद से ये अटैक्स को लॉन्च करने के लिए जो इनिशियल रेकी है वो करते हैं। दे कैन सेंड यू एन ईमेल, दे कैन सेंड यू एन इनवाइट ओवर लिंक्डइन, दे कैन सेंड यू अ कनेक्शन रिक्वेस्ट ओवर फेसबुक टू स्टार्ट विद और स्टफ लाइक दैट। इन सब तरीकों से आपके साथ एक अटैक का आगाज हो सकता है। सो वंस द अटैकर टारगेट्स यू, उसका नेक्स्ट स्टेप होता है कि वो आपके जो ये जो ब्लू सर्कल आपको नजर आ रहा है ये आपकी सिक्योरिटी है। दिस इज योर कॉर्पोरेट नेटवर्क विच यू फील इज फुली सिक्योर। तो वो इस ब्लू सर्कल के अंदर दाखिल होके किसी बैकडोर से, बैकडोर किसे कहेंगे हम, जो हमारे सिस्टम में कोई ऐसी अनवांटेड एप्लीकेशन इंस्टॉल्ड है जो किसी बाहर वाले शख्स की या अंदर वाले शख्स की आलायकार बन रही है, तो उस बैकडोर वल्नरेबिलिटी को इस्तेमाल करके हो सकता है कि ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर ही कोई इशू हो जिसको वो इस्तेमाल करे अटैकर, तो वो आपके सिस्टम के अंदर कोई ऐसा मलिशियस कोड पुश करेगा जिसको हम मैलवेयर कहते हैं। सो वंस द मैलवेयर इज ड्रॉप्ड वाया अ बैकडोर, फिर उस मैलवेयर की कोशिश ये होती है कि वो लेटरल मूवमेंट करे। लेटरल मूवमेंट मीन्स कि वो अपने आप को फैलाने की कोशिश करेगा फ्रॉम वन सिस्टम टू द अदर, फ्रॉम वन सर्विस टू द अदर एंड सो ऑन। सो लेटरल मूवमेंट होने के बाद टारगेट ये है कि एडमिन प्रिविलेजेस मिल जाएं। एडमिन प्रिविलेजेस अगर मिल गई, एडमिन वो बन गया, तो अब जो चाहे वो कर सकता है, वो आपके यहां से डेटा को स्कूप आउट कर ले, वो डेटा को मॉडिफाई कर दे, वो डेटा को डिलीट कर दे, वो आपकी सर्विस को डाउन कर दे, ये सब कुछ अब उसके लिए इजी है। सो दिस इज अ टिपिकल एनाटॉमी ऑफ अ ब्रीच, और बिलखसूस इसमें लेटरल मूवमेंट्स जो हैं वो बहुत ज्यादा कलीदी रोल अदा करती हैं। यहां एक और बात हम समझ लेते हैं कि किसी भी नेटवर्क में जो ट्रैफिक की डायरेक्शंस हैं वो या तो नॉर्थ साउथ डायरेक्शन है या ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन है। नॉर्थ साउथ ट्रैफिक हम उसको कहते हैं जो यूजुअली आपके नेटवर्क के अंदर से, आपके इंटरनल नेटवर्क से एक्सटर्नल नेटवर्क की तरफ जाती है। वो एक्सटर्नल नेटवर्क जो है वो आपका कोई क्लाउड डेटा सेंटर भी हो सकता है आपका, और वो एक्सटर्नल नेटवर्क इंटरनेट पर पड़ा हुआ कोई नेटवर्क भी हो सकता है। सो एनी ट्रैफिक टू एंड फ्रॉम इंटरनल टू एक्सटर्नल इज कॉल्ड नॉर्थ साउथ, एंड एनी ट्रैफिक विच रिमेन्स विद इन द इंटरनल नेटवर्क्स इज कॉल्ड ईस्ट वेस्ट। सो यूजुअली जो अटैकर्स हैं वो नॉर्थ साउथ ट्रैफिक के जरिए आपके नेटवर्क में दाखिल होने के बाद वो ईस्ट वेस्ट प्रोलिफरेशन की कोशिश करते हैं, राइट? अब आप इस चीज को जहन में रख लें कि हमने अभी जो सिक्योरिटी पैरामीटर की बात की थी और सेगमेंटेशन की बात की थी, वो ईस्ट वेस्ट के लिए तो खातर ख्वाह फोकस्ड होती है, बट यूजली वी डू नॉट फोकस ऑन द ईस्ट वेस्ट कम्युनिकेशन। नॉर्थ साउथ को तो देखती है वो, ईस्ट वेस्ट को हम फोकस नहीं कर रहे होते। और नॉट ओनली दिस, बट दिस ट्रेडिशनल टाइप ऑफ सेगमेंटेशन जिसमें हम ACLs यूज करते हैं, जिसके अंदर हम स्टैटिक काइंड ऑफ पॉलिसीज लगाते हैं, ये बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग वे अब नहीं रहा। उसकी वजह ये है कि अब हमारे जो नेटवर्क्स हैं उनके अंदर जो IT सिस्टम्स हैं वो तो हैं ही हैं, लेकिन उसके साथ ही साथ अब बहुत तरह की और डिवाइसेस भी हमारे नेटवर्क का हिस्सा बनती जा रही है, और नेटवर्क के अंदर मोबिलिटी जो है वो अब एक आम सी बात है। एक सिस्टम अब फिजिकली जिस जगह पर आपने लगाया जरूरी नहीं है वो वहीं पर रहे। देयर इज अ चांस कि सिस्टम जो है वो मूव हो जाए बाय वर्च्यू ऑफ वायरलेस नेटवर्क फ्रॉम वन प्लेस टू द अदर। तो अब अगर कोई एक
यूजर किसी एक जगह पर कनेक्टेड है और वो किसी दूसरी लोकेशन के ऊपर जाकर रीकनेक्ट करता है, तो हो सकता है कि उस लोकेशन के ऊपर उसके लिए जो सिक्योरिटी मेजर्स हैं वो डिफरेंट तरह की लेनी हो। सो स्टैटिक ACLs अगर आप यूज करेंगे या ट्रेडिशनल सेगमेंटेशन यूज करेंगे, जस्ट VLANs, स्टैटिक VLANs, इंटर VLAN राउटिंग के ऊपर ACLs एंड स्टफ लाइक दैट, तो ये मुश्किल हो जाएगा ऑपरेशनली मैनेज करना। वी ऑल नो ये जो मूवमेंट्स हैं फ्रॉम वन प्लेस टू द अदर, इट विल बी वेरी डिफिकल्ट फॉर अस टू मैनेज एंड मेंटेन दोज ACLs, और कहीं ना कहीं वो बैकडोर्स रह जाएंगे फिर, और फिर वही बात कि जो अटैकर है वो फिर आपके नेटवर्क को ब्रीच कर लेगा, और वो जो एनाटॉमी ऑफ द ब्रीच हमने डिस्कस की है वो आपके सामने है। इज दैट क्लियर? ओके, तो फिर क्या करें? ये तो हमने कर लिया जी कि हमने एक्सटर्नल जोन और इंटरनल जोन्स के दरमियान सिक्योर पेरीमीटर लगा दी थी, तो ये तो किया। लेकिन हम कहना ये चाह रहे हैं कि सिर्फ ये करना काफी नहीं है, हमें इंटरनल जोन के नीचे एक और सिक्योरिटी लगानी पड़ेगी जो इंटरनल यूजर्स के ऊपर फुली फोकस्ड हो। हमारी जो फायरवॉल है वो यूजुअली एक्सटर्नल अटैक्स पर फोकस्ड है, लेकिन जो शख्स अंदर आकर हमारे नेटवर्क के साथ कनेक्ट हो चुका है उसके ऊपर उसका फोकस निस्बतन कम होता है। तो ये वो जगह है जहां से नॉर्थ साउथ रूट के जरिए कोई शख्स आपके नेटवर्क में दाखिल होके फिर ईस्ट वेस्ट प्रोलिफरेशन की कोशिश करता है। तो हमें अपनी एक्सेस लेयर जो कि इनसाइड माय नेटवर्क है उसको सिक्योर करना है। सो वी नीड टू सिक्योर आवर एक्सेस लेयर, जिस पर फोकस इससे पहले हम बहुत कम करते थे। ज्यादा से ज्यादा क्या करते हैं हम अपनी एक्सेस लेयर को सिक्योर करने के लिए? हम वहां VLANs बना लेते हैं, हम एक्सेस लेयर में पोर्ट सिक्योरिटी लगा लेते हैं, हम पोर्ट के ऊपर फिक्स कर देते हैं कि कोई ये महक आएगा तो पोर्ट अप होगी वरना नहीं, हम DHCP स्नूपिंग ऑन कर लेते हैं कि कोई रॉक DHCP ना लगा सके, हम IP सोर्स गार्ड लगा लेते हैं कि कोई किसी के महक की IP को स्पूफ ना कर सके। ये सारी चीजें तो हम करेंगे ही, लेकिन ये काफी नहीं है। आज ये काफी एक तो अटैक को रोकने के हवाले से भी नहीं है, और दूसरा जितनी मोबिलिटी नेटवर्क में आ गई है कि कभी कोई यहां से एक्सेस करेगा और कभी कोई वहां से एक्सेस करेगा, यूजर सेम होगा तो सिक्योरिटी पॉलिसीज डिफरेंट होंगी। अब किस तरह सिक्योरिटी स्टाफ उस यूजर के लिए वो मैक एड्रेस की पाबंदी एक पोर्ट से उठा के दूसरी पोर्ट पे मूव करेगा, दूसरी पोर्ट से उठा के तीसरी पे मूव करेगा? सो ये कॉन्फ़िगरेशन जो है ये ऑब्वियसली इसमें कहीं ना कहीं तो फिर ह्यूमन एरर आ जाएगा, और वो ह्यूमन एरर किसी ना किसी बैकडोर या ब्रीच का बायस बन सकता है। हमारे मुराद सिक्योर एक्सेस से सिर्फ VLAN बनाना नहीं है, हमारा मुराद सिक्योर एक्सेस से एक मैक एड्रेस को स्टैटिकली पोर्ट के साथ बाइंड कर देना नहीं है। हमारा क्या मकसद है सिक्योर एक्सेस का? मकसद सिक्योर एक्सेस का ये है कि एक्सेस कंट्रोल हो, स्विच या वायरलेस लैन AP पर कोई भी कनेक्ट हो तो उसके कनेक्ट होने पर उससे पूछा जाए कि आप कौन से यूजर हैं, उनसे उनका यूजर नेम पासवर्ड पूछा जाए, वो यूजर नेम पासवर्ड कपल किया जा सकता है मल्टी फैक्टर ऑथेंटिकेशन के साथ, जिसमें कोई पिन सेंड कर दिया जाए वो उस पिन को वेरीफाई करें, और ये सारी गुफ्त शनीद होने के बाद नेटवर्क किसी को अपनी पोर्ट के साथ कनेक्ट होने की इजाजत दे। सो वी हैव टू एक्चुअली स्कैन एन एंड पॉइंट। एंड पॉइंट से मुराद वो एंड यूजर जो अपना लैपटॉप, अपना टैब या अपना मोबाइल फोन कनेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, हम उसको एंड पॉइंट बोलेंगे। तो एंड पॉइंट को हमें थॉरली स्कैन करना है कि क्या वो उस मयार पर पूरा उतरता है कि इसको नेटवर्क से कनेक्ट होने दिया जाए। उस स्कैनिंग के अंदर हम ये भी देखेंगे कि उसके अंदर ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा इंस्टॉल है। हो सकता है हम चाहें कि भाई लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम कनेक्ट हो जाए, विंडोज ना हो, विंडोज कनेक्ट हो जाए लिनक्स ना हो,
मोबाइल फोन्स की बात करें तो एंड्रॉयड कनेक्ट हो जाए मैक ना कनेक्ट हो, iOS कनेक्ट हो जाए ऑपरेटिंग सिस्टम तो एंड्रॉयड ना हो, जिस तरह आप चाहें। ये चीजें इससे पहले एक्सेस लेयर पर हम नहीं सोचते थे, इससे पहले हम सिर्फ VLAN तक थे, हम सिर्फ पोर्ट सिक्योरिटी तक थे, हम IP सोर्स गार्ड तक थे, DHCP स्नूपिंग तक थे। वो चीजें तो अभी भी होंगी लेकिन हमें उनके ऊपर बिल्ड करना है, और वो जो ऊपर बिल्ड करना है उसमें हमारी मदद करनी है आइस प्रोडक्ट में। सो एक्सेस कंट्रोल है, बहुत जबरदस्त एक फीचर है एसेट विजिबिलिटी। अब यूजली हमें पता ही नहीं होता हमारे नेटवर्क में कितनी डिवाइसेस कनेक्टेड हैं, क्या ख्याल है? हम जो नेटवर्क्स यहाँ पे यूजली इवन एज वी स्पीक, हमारे स्विचेस के ऊपर कितनी पोर्ट्स आप हैं, कितनी डाउन है, NMS पे तो पता लग रहा होता है, लेकिन उन पोर्ट्स पे कनेक्ट क्या है? कॉन्टेक्स्टुअल इंफॉर्मेशन, मतलब कि विंडोज की मशीन कितनी कनेक्ट है, लिनक्स की मशीन कितनी कनेक्ट है, मोबाइल फोन इस वक्त कितने कनेक्ट हैं। ये चीज स्कूप आउट करना फ्रॉम अ सिंगल पेन ऑफ ग्लास, फ्रॉम अ सिंगल डैशबोर्ड इज वेरी डिफिकल्ट। हाँ, आप NMS की GUI से कुछ डेटा लेंगे, कुछ शो MAC एड्रेस टेबल करके लेंगे, कुछ आप शो IP रूट करके डेटा लेंगे, फिर आप चीजों को जोड़ेंगे और एक रिपोर्ट बनाएंगे और फिर शायद आप इस तक पहुंच जाएं। बट ऑन अ सिंगल क्लिक यू कैन नॉट एक्सट्रैक्ट दिस इंफॉर्मेशन। और सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये इंफॉर्मेशन इंपॉर्टेंट भी है कि मुझे पता हो कि मेरे नेटवर्क के अंदर कौन कौन सा OS कितनी तादाद में चल रहा है? बिल्कुल इंपॉर्टेंट है जी, क्योंकि मुझे अगर पता ही नहीं है कि मेरे नेटवर्क में एसेट्स किस हालत में, किस नौयत में चल रहे हैं, हाउ कैन आई सिक्योर देम? तो इन तमाम चीजों में आइस ने हमें मदद करनी है। ऑन टॉप ऑफ इट आइस डिवाइस एडमिनिस्ट्रेशन में भी मदद कर सकती है। डिवाइस एडमिनिस्ट्रेशन मीन्स मेरे पास 10 राउटर्स हैं, 20 राउटर्स हैं, 100 स्विचेस हैं, हर राउटर हर स्विच का अपना एडमिन यूजर नेम और पासवर्ड है। अब आपकी च्वाइस है, आप हर स्विच और राउटर में लोकली बनाएं, और जब पासवर्ड चेंज करने की बारी आए तो आप हर हर बॉक्स पर जाकर अलग से बदलें, या किसी सेंट्रल पॉइंट से आप उस यूजर नेम और यूजर नेम का पासवर्ड चेंज कर दें, वो तमाम स्विचेस और राउटर्स और ASAs और एनी अदर नेटवर्किंग गियर, वो उसके अंदर जो लॉगिन होने की एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सेस है उसका पासवर्ड बदल दें। तो ये आइस के जरिए मुमकिन है। सो गेस्ट एक्सेस, ऑब्वियसली जो गेस्ट हैं ये रियलिटी हैं, गेस्ट ऑलवेज कम एंड गो इनटू योर ऑर्गेनाइजेशन एंड दे कैन पोज अ रिस्क। सो हाउ टू हैंडल गेस्ट्स इन अ प्रॉपर वे कि वो भी ऑफेंड ना हो और हमारी सिक्योरिटी का पॉस्चर भी डिस्टर्ब ना हो, तो इसका यूजुअली कैप्टिव पोर्टल्स हैं। कैप्टिव पोर्टल्स के ऊपर फिर यूजर नेम और पासवर्ड के लिए क्या गेस्ट को उस एम्प्लॉई से दरखास्त करनी पड़ेगी जो उस ऑर्गेनाइजेशन का है कि भैया आप मेरे लिए एक यूजर नेम जनरेट करा दीजिए, या वो ऑटोमेटिकली सेल्फ सर्विस के जरिए ये कर सकता है। उसकी छोटी सी मिसाल ये है, मैं आपकी कंपनी में आऊं, आप मुझे कैप्टिव पोर्टल में शिफ्ट करें, वो मुझे कहे कि आप अपना फोन नंबर दीजिए, मैं वो फोन नंबर टाइप करूं, उस फोन नंबर के ऊपर मुझे पिन आ जाए और वो पिन 30 मिनट्स या 60 मिनट्स के लिए आपकी कंपनी के वाईफाई पे वैलिड हो, मैं उसके जरिए वाईफाई पे कनेक्ट हो जाऊं और मुझे बड़ी लिमिटेड सर्विसेज, इंटरनेट फुल और बाकी सारी चीजें लिमिटेड, कि मैं आपका प्रिंटर ना एक्सेस कर सकूं, मैं आपकी कंपनी के सर्वर्स की तरफ ना जा सकूं, वो सारी पाबंदियां इन प्लेस करके मुझे इंटरनेट की तरफ कनेक्ट कर दे। तो मुझे किसी से आगे नहीं पूछना पड़े कि भाई यहाँ का वाईफाई की क्या है, या मुझे किसी एम्प्लॉय की मदद लेनी पड़े कि मैं आपकी ऑर्गेनाइजेशन के साथ कनेक्ट हो जाऊं। अब ये चीज लगती तो बहुत डेंजरस है कि कोई खुद ही आएगा और कनेक्ट हो जाएगा, लेकिन वो कनेक्ट बहुत ही ज्यादा कंटेन्ड एनवायरमेंट में होगा। रेस्ट श्योर, वंस वी विल स्टडी यू विल कम टू नो। सो ब्रिंग योर ओन डिवाइस, ये भी उसी नौयत की एक चीज है कि अब आपको ऑर्गेनाइजेशन आपको प्रमोट करती है कि आप अपनी वो गैजेट इस्तेमाल करें ऑफिस में आके जिसके साथ आप इजी हैं, जिसका कीबोर्ड जो है वो आपके लिए इजी है, जिसका लुक एंड फील आपके लिए इजी है, आप उसके ऊपर इजी फील करते हैं काम करना, इससे प्रोडक्टिविटी बढ़ती है। इसके ऊपर रिसर्च हुई है।
तो लोग चाहते हैं कि वो अपना पर्सनल लैपटॉप, अपना पर्सनल टैब आके कॉर्पोरेट के कामों के लिए यूज करें। अब वो एलियन डिवाइसेस हैं, उनको आपने अपने नेटवर्क में कनेक्ट करना है। पता नहीं उस डिवाइस की हेल्थ कैसी है, किसी ने उस पर एंटीवायरस भी इंस्टॉल किया हुआ है कि नहीं, वो उसको आपको डेट रखता भी है कि नहीं। तो हमें उसकी हेल्थ देखकर उसको नेटवर्क से जुड़ने देना या ना जुड़ने देने का फैसला करना है आज। ये रिक्वायरमेंट आज से पहले के नेटवर्क में नहीं थी, आज है। सो वो जो ट्रेडिशनल सेगमेंटेशन है उसमें ऐसा कौन सा टूल है मेरे पास जिससे मैं ये चेक लगाऊं कि इफ द डिवाइस विच इज गोइंग टू कनेक्ट हैज एन एंटीवायरस इंस्टॉल्ड एंड इज अपडेटेड, ओनली देन अलाउ टू कनेक्ट इट, अदरवाइज डू नॉट अलाउ। मेरे पास तो ऐसी कोई फीचर सेट नहीं है जिससे मैं ये कर सकूं। हाँ, इफ वी एम्बेड आइस पोर्टफोलियो इन आवर नेटवर्क वी कैन डू दिस, दिस इज कॉल्ड पोस्चर वैलिडेशन, कंप्लायंस चेक एंड सो ऑन। तो लीजिए जी, दिस इज, वी ऑल एग्री दिस इज न्यू एरा ऑफ डिजिटाइजेशन। डिजिटाइजेशन तो एक अरसे से हो गई, अब उसमें भी रद्दो बदल और तब्दीलियां और इनोवेशन आ रही हैं। क्या इनोवेशन आ रही हैं? पहले कंप्यूटर्स थे, सर्वर्स थे, प्रिंटर्स थे, स्कैनर्स थे, स्टोरेज एरिया नेटवर्क्स थे। अब उसी के अंदर सेंसर्स भी आ रहे हैं, इंटरनेट ऑफ थिंग्स। सेंसर्स के बाद अब उसी के अंदर मशीन्स भी, उनकी भी आमद आमद है। मशीन से मुराद मेरा इंडस्ट्रियल मशीनरी है, यानी एक पावर लूम है जिसके ऊपर कपड़ा बनता है। वो पावर लूम भी अब चाह रही है कि वो नेटवर्क के साथ कनेक्ट हो जाए। टेक्सटाइल की दुनिया में कपड़े को रंग देने के लिए, डाइंग के लिए जो मशीन्स हैं वो भी अब जा रही हैं कि वो नेटवर्क का हिस्सा बने। तो इससे पहले तो ये चीजें कन्वेंशनल हमारे नेटवर्क के ऊपर ऑनबोर्ड नहीं हुआ करती थी, अब होती हैं, अब होंगी। सो दैट इज द रीजन वी कॉल इट न्यू एरा ऑफ डिजिटाइजेशन। अच्छा, अब जब न्यू एरा ऑफ डिजिटाइजेशन है, उसमें मुख्तलिफ तरह की डिवाइसेस, वॉइस, वीडियो, डेटा तो हम एक अरसे से देख रहे हैं कि वो हमारे नेटवर्क पे आ चुका है। तो इससे अब इश्यूज क्या बन गए हैं? पुअर विजिबिलिटी, लॉस ऑफ कंट्रोल, वल्नरेबिलिटीज एंड हाई ऑपरेशनल एक्सपेंडिचर्स, ये इश्यूज बन गए हैं। पुअर विजिबिलिटी से क्या मुराद है? मुझे पता ही नहीं है मेरे नेटवर्क के ऊपर आज 10 टेक्सटाइल मशीन्स कनेक्ट हो गई हैं आके, एंड आई हैव नो क्लू। मैं उनको एक आईपी की तरह ट्रीट कर रहा हूं कि एक आईपी नया आया है, उसको मैं पिंग करता हूं, बस वो रिप्लाई दे देता है, बस मेरे लिए ये पुराने कंप्यूटर की तरह ही है। आज एक ह्यूमिडिटी सेंसर ऑनलाइन हो गया मेरे नेटवर्क में, मैं उसको वही कन्वेंशनल आईपी और मैक के तनाजर में देख रहा हूं, और मैं उसको मैं उसमें डिफरेंस नहीं रख रहा कि एक लैपटॉप या डेस्कटॉप या वायरलेस लैपटॉप या डेस्कटॉप और एक सेंसर के दरमियान क्या फर्क है। आई एम टेकिंग देम एज कन्वेंशनल गैजेट्स। सॉरी, इस तरह काम नहीं चलेगा। क्यों? उसकी रीजन अभी हम डिस्कस करते हैं। लॉस ऑफ कंट्रोल, इतनी सारी डिवाइसेस जब आ जाएंगी नेटवर्क में, और बिलखसूस ये IoT जब इंडस्ट्री कनेक्ट होती जा रही है नेटवर्क पे, वो इस पर डिपेंड करना शुरू हो गई है, इंडस्ट्रियल जो ऑटोमेशन की चीजें हैं वहां तब्दीलियां जो हैं वो यूजली जो हैं वो बहुत स्लो होती हैं, और होती भी हैं, नई एड्स और रिमूव्स होती रहती हैं। तो वो जो एड्स और रिमूव्स हैं उनके ऊपर विजिबिलिटी रखना हमारे लिए बड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि हम नेटवर्क की साइड पर बैठे हुए होते हैं। वल्नरेबिलिटीज तो एक अरसे से हमारे साथ हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम में ही वीकनेस आ जाती है, सॉफ्टवेयर जो हम यूज कर रहे हैं उसी में बग आ जाते हैं, सो ऑन सो फोर्थ। और इन सब चीजों की वजह से हमें स्टाफिंग बहुत करनी पड़ती है सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से। आप देखिए ना कि एक ऐसा एनवायरमेंट है जिसमें मूवमेंट्स हो रही हैं लेफ्ट टू राइट, और आपको उसके साथ साथ अपनी ACL अलाइन करनी है, तो आपको स्टाफ तो रखना पड़ेगा जो उनके ऊपर नजर रखे, अदरवाइज we should be ready for a breach. So इस new era of digitization में ये जो नया एक dichotomy है, एक trade-off है between IT and OT, ये भी arise हो गई है। तो IT, information technology, we all belong to IT side, लेकिन ये जो OT है,
ऑपरेशंस टेक्नोलॉजी ये भी एग्जिस्ट करती है जब से आईटी एग्जिस्ट करती है, लेकिन अब ओटी आईटी के अंदर आना शुरू हो गई है। ओटी के प्रोप्राइटरी लैंग्वेज थी, लेकिन अब ये लोग भी जो ऑटोमेशन की दुनिया वाले हैं ये भी अपने आप को आईटी और आईपी इंटरनेट प्रोटोकॉल के साथ फ्रेंडली और इन हार्मनी विद दैट करने की कोशिश कर रहे हैं। अब इन दोनों दुनियाओं में, आईटी की दुनिया में और ओटी की दुनिया में, जमीन आसमान का फर्क है। वो क्या फर्क है? आईटी की दुनिया में चेंजेस, एड्स और रिमूव्स, ये आम सी बात है। दोनों की सिक्योरिटी की डेफिनेशंस में ही फर्क है। आप एक आईटी वाले से पूछेंगे आपके ख्याल में सिक्योरिटी क्या है, तो वो आपको जो भी डेफिनेशन बताएगा वो आप ओटी वाले बंदे से पूछें तुम्हारे ख्याल में सिक्योरिटी की क्या डेफिनेशन है, वो उससे मुख्तलिफ होगी। और वो क्या फर्क होगा वो आप देखिए। ओटी की जो सिक्योरिटी है, ऑपरेशंस टेक्नोलॉजी की जो सिक्योरिटी है, यानी ऑटोमेशन की दुनिया, इट इज ऑल अबाउट अवेलेबिलिटी। वो कहते हैं कि यार हमें इतनी सिक्योरिटी बस चाहिए कि मेरी मशीन प्रोडक्शन करती रहे, मेरा सेंसर रीडिंग लेता रहे, इससे ज्यादा उनका विजन ही नहीं है। देयर फोकस इज ऑन अवेलेबिलिटी एंड परफॉर्मेंस ऑफ अ मशीन और अ प्रोसेस और अ सिस्टम। वेयर एज आईटी के लोगों के लिए सिक्योरिटी का मतलब है डेटा कॉन्फिडेंशियलिटी, डेटा इंटेग्रिटी, और फिर अवेलेबिलिटी भी, जिसको हम CIA कहते हैं। बट यूजली आईटी पीपल फोकस मोर ऑन कॉन्फिडेंशियलिटी एंड प्राइवेसी। उनके लिए कॉन्फिडेंशियलिटी एंड प्राइवेसी प्रेफरेंस नहीं है, उनके लिए अवेलेबिलिटी प्रेफरेंस है कि कोई भी सेंसर, कोई भी गैजेट मेरा मेरे कंट्रोल से बाहर ना हो, ताकि प्रोडक्शन मुतासर ना हो। तो दोनों का जो सोचने का अंदाज है वो मुख्तलिफ है, और ये दो मुख्तलिफ सोचने के अंदाज एक जगह कंबाइन होने जा रहे हैं ड्यू टू IoT, ड्यू टू M2M, ड्यू टू इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन 4.0 स्टैंडर्ड्स। सो आखिरकार सिक्योरिटी तो फिर जिम्मेदारी तो आईटी की रहनी है, ओटी वाले ने तो नहीं जिम्मेदारी लेनी अपने सेंसर को सिक्योर करने की। उसके सेंसर को आईपी देने के बाद जब वो आपके नेटवर्क पे ऑनबोर्ड हो गया, तो वो सिर्फ ये देखेगा कि मेरा सेंसर जो है और मेरी मशीन जो है वो बात करते रहे, वो इस चीज पर नजर रखेगा। लेकिन कोई बाहर से शख्स उसको इंटरवीन करेगा, उसमें डिस्टरबेंस क्रिएट करेगा, इस चीज पर वो फोकस नहीं करेगा, वो अब आईटी वाला करेगा। और आईटी वाले के लिए तो ऑलरेडी बहुत सारे ग्रे एरियाज पहले से एग्जिस्ट करते हैं, अब ये नए ग्रे एरियाज आ जाएंगे। उसको तो अभी अपनी चीजों के बारे में ये नहीं पता कि कौन किस डिवाइस का ओनर है पूरी तरह से, कि अली डेल के लैपटॉप जिसका ये मैक एड्रेस है वो उसका ओनर है। इसके खाते हमने कंपनीज में एसेट मैनेजमेंट सिस्टम अलग बनाए होते हैं, मैनुअल फॉर्म्स की शक्ल में या ऑटोमेटेड सिस्टम्स की शक्ल में, लेकिन जो नेटवर्क सिक्योरिटी के जो प्रोडक्ट्स या पोर्टफोलियोज हैं या जो कंट्रोल्स हैं उनमें रह के ये डेटा हमें बहुत कम मिल रहा होता है। एनी थ्रेट्स फ्रॉम इट, आईपी एड्रेस क्या है, वल्नरेबल है या नहीं, ये नेटवर्क से कब कनेक्ट हुआ, कब डिसकनेक्ट हुआ, ये डिवाइस है क्या, मोबाइल है, लैपटॉप है, ये कोई सेंसर है, ये कोई मशीन है, ये क्या है, ये पता होना चाहिए। फिजिकली ये कहाँ से कनेक्ट हुआ, अगर कोई वायरलेसली कनेक्ट होगा तो आप ठीक है SSID से अंदाजा लगा लेंगे कि अच्छा जी ये फलां लोकेशन से कनेक्ट हुआ।
लेकिन अगर हम ये चाहते हैं कि हमारे पास हर तरह की डिवाइस की लोकेशन आ रही हो, चाहे वो वायर पे है चाहे वायरलेस पे है, तो ये जो इंफॉर्मेशन आपको नजर आ रही है इस डैशबोर्ड के ऊपर, जिसके बारे में सवालिया निशानात लगाए गए हैं, ये सारी आपके पास आ जाए तो ये फायदेमंद है या नहीं है? और क्या ये इस वक्त हमारे पास होती है सारी इंफॉर्मेशन? आई डाउट। हम इस सारी इंफॉर्मेशन तक पहुंच तो सकते होंगे लेकिन नॉट इजीली। कोरिलेशन करेंगे, मैनुअल प्रोसीजर्स आ जाएंगे, फिर जाकर कहीं हम इस इंफॉर्मेशन तक पहुंच पाएंगे। खैर, ये जो आइस है, आइडेंटिटी सर्विस इंजन, हम तो इसको आईटी रोल में पढ़ने जा रहे हैं लेकिन इसका ओटी में भी रोल है। हमने अपनी प्रमोशनल वीडियो में डिस्कस किया था कि आइस का एक फीचर है दैट इज कॉल्ड पीएक्स ग्रिड, पॉलिसी एक्सचेंज ग्रिड। इसके जरिए ये अपना डेटा दूसरी डिवाइसेस के साथ शेयर कर सकती है, पॉलिसी डेटा, ये प्रोडक्ट। सो सिस्को का जो आर्किटेक्चर है जिसके अंदर हम इंडस्ट्रियल नेटवर्क डिटेक्ट करते हैं आईएनडी डिटेक्टर के जरिए, वो हमें ट्रांसलेट कर देता है कि ये एक पीएलसी है, ये मॉडबस है, ये एक ऑटोमेशन कंट्रोलर है, वो उसका टैग पुश कर देता है आइस के पास पीएक्स ग्रिड के जरिए, और हमें विजिबिलिटी आ जाती है सर कि मेरे पास इतनी पीएलसीज ऑनलाइन है, मेरे पास इतने सेंसर्स ऑनलाइन है, मेरे पास इतनी मॉडबसेस ऑनलाइन है, सो ऑन सो फोर्थ। सो आइस नॉट ओनली फोकसेस ऑन आईटी बट ऑल्सो फोकसेस ऑन ओटी इशूज। सो ये एक होलिस्टिक ऑल इन वन प्रोडक्ट है जो आपके तमाम सिक्योर एक्सेस के चैलेंजेस जो आप अदरवाइज नहीं मीट कर सकते थे उनका सोल्यूशन है। सो आइस प्रोवाइड्स यू विजिबिलिटी, इट प्रोवाइड्स यू कंट्रोल, इट प्रोवाइड्स यू कंप्लायंस। थ्री पिलर्स। विजिबिलिटी यानी इसने आपको खोल खोल के चीजें दिखानी है कि आपके नेटवर्क में ये भी लगा हुआ है, आपके नेटवर्क में वो भी लगा हुआ है, ये एंड्रॉयड का ओएस है, इतनी तादाद में है, इतना वर्जन है, मैक बुक्स इतनी कनेक्टेड हैं, विंडोज की मशीन्स इतनी कनेक्टेड हैं, डेल लैपटॉप्स इतने हैं, एचपी लैपटॉप्स इतने हैं, पूरी इन्वेंट्री इसने स्निफ कर लेनी है। उसके बाद कंट्रोल कि कौन क्या कर सकता है, वो भी आप इसके थ्रू पुश करेंगे डिवाइसेस में। और कंप्लायंस कि अगर आप चाहते हैं कि मेरे नेटवर्क में विंडोज 10 की के लेटेस्ट पैच जिसका वर्जन एक्स वाई जी है, इससे नीचे अगर कोई है तो वो कनेक्ट ना हो, भले मुझे ये मंजूर है, कनेक्ट होना मेरे लिए ज्यादा नुकसानदेह। तो आप ऐसी पॉलिसी बिल्ड कर सकते हैं जिसमें आप ये चेक लगा सकते हैं कि विंडोज 10 की मशीन सर्टेन पैच अगर मीट होता है तो यू आर वेलकम एंड यू आर वेलकम विद सर्टेन लिमिटेशंस। कंट्रोल अपनी जगह। तो इन तमाम चीजों को लेकर के आइस की प्रोडक्ट जो है वो चलेगी, और ये वायर्ड, वायरलेस और वीपीएन, इन तीनों मीडियम्स के लिए यकसां सेंट्रलाइज्ड कंट्रोल पॉइंट है। ऐसा नहीं है कि वायर्ड के लिए अलग ट्रिपल ए होगा, वायरलेस के लिए अलग होगा और वीपीएन के लिए अलग होगा। दिस इज कॉमन पीस फॉर ऑल थ्री टाइप्स ऑफ मीडियम्स। और बिजनेस आउटकम वही, एसेट विजिबिलिटी है, एक्सेस कंट्रोल मिल जाएगी, गेस्ट्स को आप बेहतर तरीके से मैनेज कर लेंगे, यू कैन ब्रिंग योर ओन डिवाइसेस एंड ऑन बोर्ड देम, एंड यू कैन डू सेगमेंटेशन इन अ डायनामिक वे। सेगमेंटेशन तो आज भी करेंगे बट इन अ डायनामिक वे। सो आइस इज एक्सेसिबल वाया अ ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, एंड वंस यू लॉग इन इट गिव्स यू इट्स डैशबोर्ड, और इस डैशबोर्ड के अंदर मुख्तलिफ एरियाज हैं थ्रू विच वी कॉन्फ़िगर इट, वी मेक पॉलिसी, वी इन्फोर्स कंट्रोल्स। दिस इज ऑल विच वी आर गोइंग टू टॉक इन आवर अपकमिंग कोर्स। सो आइस का आर्किटेक्चर देख लेते हैं। आइस के आर्किटेक्चर में कुछ लिंगोज यूज होती हैं, दिस इज वॉट वी आर गोइंग टू स्टडी इन आवर कोर्स इन मच मोर डिटेल एज वेल। नोड का कॉन्सेप्ट है। नोड बेसिकली उस फिजिकल हार्डवेयर बॉक्स को या एक वर्चुअल मशीन को कहेंगे जिसमें आइस का सॉफ्टवेयर चल रहा है।
तो नोड आइस की, जब आप आइस की प्रोडक्ट लेने जाते हैं तो इट कैन बी ऑफ टू टाइप्स, आइदर यू गो विद द फिजिकल नोड और यू गो विद द वर्चुअल नोड. सो ये वही बात है कि आपने हार्डवेयर बॉक्स लेना है या आपने वर्चुअल मशीन लेनी है. फिर है जी नोड की टाइप्स. नोड की टाइप्स हैं दो, एक इनलाइन और एक ऑफलाइन या प्रोमिस्कस. सो इनलाइन जो नोड है वो आपकी ट्रैफिक के रास्ते में रहकर कंट्रोल्स एनफोर्स करेगी, जिस तरह यूजुअली आपके राउटर्स और फायरवॉल्स होते हैं. और जो ऑफलाइन नोड है वो जिस तरह आईडीएस वर्क करता था कि आप पोर्ट मिररिंग कर देते हैं और ट्रैफिक मिरर कर देते हैं टूवर्ड्स आईडीएस और वो ट्रैफिक के रास्ते में नहीं होता था, ये उस तरह से भी काम कर सकता है. और यूजुअली इस ऑफलाइन मोड को हम यूज करते हैं व्हेन वी आर नॉट यूजिंग सिस्को स्विचेस एंड राउटर्स. इफ इट इज ऑल सिस्को राउटर्स एंड स्विचेस, वी गो विद द प्रोमिस्कस मोड व्हेन वी हैव ऑल सिस्को राउटर्स एंड स्विचेस. We go with inline when we have third parties. क्योंकि inline में क्या होगा कि आपके पास अगर let's say XYZ company का switch और router है तो promiscuous mode में बैठी हुई ICE जो है वो आपके उस router या switch के local operating system के साथ बात नहीं कर सकेगी native सतह पे. तो इसको फिर inline आना पड़ेगा. तो inline जब आप ICE को लेके आएंगे तो third party environment होगा. ऑफलाइन जब आप आइस को रखेंगे तो इट विल बी ऑल सिस्को एनवायरनमेंट. और यूजुअली हम आइस को ऑफलाइन या प्रोमिस्कस मोड में ही इस्तेमाल करते हैं सिंस वी यूजुअली हैव सिस्को एनवायरनमेंट वे वी डिप्लॉय आइस. पर्सोना, ये रोल है हमारी आइस नोड का. आइदर इट विल बी एन एडमिनिस्ट्रेशन नोड, पॉलिसी सर्विस नोड जिसको हम PSN कहते हैं, PX ग्रिड नोड या मॉनिटरिंग नोड. फिर हर नोड के ऊपर सर्विसेज हैं जो रन होंगी. सो सर्विस कैन बी नेटवर्क एक्सेस, प्रोफाइलिंग, पोस्चर, सिक्योरिटी ग्रुप. ये वो फीचर सेट है जो हम उस नोड के ऊपर फिर ऑन या ऑफ कर सकते हैं. रोल्स, वी कैन हैव अ नोड इन स्टैंड अलोन मोड, प्राइमरी मोड और सेकेंडरी मोड. इट रियली डिपेंड्स अपॉन कि आप कौन सा आर्किटेक्चर यूज कर रहे हैं. स्टैंड अलोन में वॉट वी डू इज वी जस्ट ग्रैब वन हार्डवेयर और वन वर्चुअल मशीन स्टैंड अलोन में, और उस एक नोड पर, एक हार्डवेयर या वर्चुअल मशीन पर हम सब पर्सोनास इंस्टॉल कर देते हैं. पर्सोनास क्या थे? एडमिनिस्ट्रेशन पर्सोना, पॉलिसी सर्विस नोड पर्सोना, पीएक्स ग्रिड पर्सोना एंड मॉनिटरिंग पर्सोना. सो ये जो फंक्शंस हैं ये हम एक ही नोड पर स्टफ कर देंगे. दिस इज कॉल्ड स्टैंड अलोन. वेयर एज जो डिस्ट्रीब्यूटेड एनवायरनमेंट है उसमें फिर आप इन पर्सोनास को डिवाइड कर देंगे मल्टीपल डिफरेंट एरियाज में, मल्टीपल डिफरेंट नोड्स में, और उनमें से एक नोड प्राइमरी होगी और एक नोड फिर सेकेंडरी होगी फॉर द सेक ऑफ बैकअप एंड रिडंडेंसी पर्पसेस. सो हियर यू कैन सी एन आइस आर्किटेक्चर इन ऑफलाइन मोड विच इज द यूजुअल एंड टिपिकल एंड मोस्टली द केस के एंड पॉइंट जो है वो स्विच से कनेक्ट हुआ या एपी से कनेक्ट हुआ और इंटरनेट की तरफ जाने से के लिए उसको आइस में से गुजरना नहीं पड़ रहा, डेटा प्लेन उसका स्ट्रेट जा रहा है. सिर्फ कंट्रोल प्लेन जो है वो डिवाइस का जो है वो आइस के साथ मुशावरत में है और वो आइस से पॉलिसीज को लेके एनफोर्स कर देगा डेटा प्लेन पे. इनलाइन नोड, जैसा कि मैंने कहा कि इसमें अगर आपके पास थर्ड पार्टी डिवाइसेज हैं जो कि आइस के साथ कोऑर्डिनेट नहीं कर सकती जैसा कि यहाँ दिखाया जा रहा था, तो फिर आपको इन लाइन में आइस रखना पड़ेगा, यानी कि डेटा प्लेन ही आइस की के अंदर से इन आउट होगा. सो आइस के लैंड कार्ड्स विल हैंडल डेटा ट्रैफिक एज वेल इन दिस सिनेरियो, बट यूजली वी डोंट नीड इट. हमारे आइस के जो निक्स हैं दे डू नॉट एक्चुअली पिक अप एंड प्रोसेस योर डेटा प्लेन. ओके, ये आइस का आर्किटेक्चर है. यहां आप देख सकते हैं कि एंड पॉइंट्स जो हैं वो आके कनेक्ट हो रहे हैं एक स्विच के ऊपर या एक एपी के ऊपर. ये एनफोर्समेंट फंक्शन है, यानी ये मसल है जिसने किसी को रोकना है या किसी को जाने देना है. सो रोकना या जाने देना, ये काम तो स्विच या एपी की सतह पर या कंट्रोलर की सतह पर ही होगा, लेकिन किसको रोकना है और किसको जाने देना है इसकी इंटेलिजेंस कहां से आएगी? पीछे आइस से आएगी.
सो इसमें आप देख सकते हैं कि आइस का हमारे पास एडमिन नोड है, पॉलिसी सर्विस नोड है, मॉनिटरिंग नोड है, वी कैन कनेक्ट विद एक्सटर्नल डीबीज एज वेल, एंड आइस पॉलिसी सर्विस नोड इज इन कोऑर्डिनेशन विद द एनफोर्समेंट एजेंट इन ऑर्डर टू डिसाइड इफ एन एंड पॉइंट शुड बी अलाउड टू एक्सेस अ पर्टिकुलर रिसोर्स और नॉट. सो आइस जो है इसका जो डेटा प्लेन सिक्योरिटी है दैट इज टोटली बेस्ड अपॉन रेडियस. और इस कोर्स में जो कि हम आगे लॉन्च करने जा रहे हैं इसमें हमें रेडियस प्रोटोकॉल बड़ी तफसील से पढ़ना है और रेडियस में रहकर जो एक्सटेंसिबल ऑथेंटिकेशन प्रोटोकॉल है ईथ उसको और उसके सारे वेरिएंट्स को तफसील से देखना है. बट इट इज मोस्टली बेस्ड अपॉन रेडियस फॉर वायर्ड वायरलेस एंड वीपीएन ऑल थ्री मीडियम्स. आइस की जो प्रोडक्ट फैमिली है ये फिजिकल अप्लायंसेस भी हैं एसएनएस सीरीज की, एसएनएस ब्रांड की, सिस्को की 3600 सीरीज है. यू पिक एंड चूज द हार्डवेयर बेस्ड अपॉन द नंबर ऑफ एंड पॉइंट्स यू आर गोइंग टू मैनेज और यही वर्चुअल अप्लायंस की शक्ल में भी अवेलेबल है और वो प्री इंस्टॉल्ड हैं, प्री बिल्ड आइजोज हैं या ओवा फाइल्स हैं. उनके नाम इवेल्युएशन है, स्मॉल है, मीडियम है, लार्ज है. आप देख लेते हैं कि आपको कौन सी वर्चुअल मशीन जो है वो आपके एंड पॉइंट्स को सपोर्ट करेगी, आप उस साइज की वर्चुअल मशीन डाउनलोड कर लेते हैं. सो जैसा कि हमने अभी बात की थी कि नोड फिजिकल हो सकती है और नोड वर्चुअल हो सकती है, तो ये उसकी बात हो रही है. आइस की डिप्लॉयमेंट्स, वी हैव स्टैंड अलोन डिप्लॉयमेंट जो मैंने अभी आपसे अर्ज किया, वी हैव अ सिंगल नोड, एक ही हार्डवेयर या एक ही वर्चुअल मशीन होगी और उसी के ऊपर सारे पर्सोनाज हैं, या डिस्ट्रीब्यूटेड डिप्लॉयमेंट है और उसके काफी सारे वेरिएंट्स हैं. डिस्ट्रीब्यूटेड डिप्लॉयमेंट में हम ये करते हैं कि हम वो सारे पर्सोनाज एक ही नोड पर नहीं रखते, हम एडमिनिस्ट्रेशन का पर्सोना एक डिफरेंट नोड पर शिफ्ट कर देते हैं, पॉलिसी सर्विस नोड का पर्सोना एक डिफरेंट फिजिकल या वर्चुअल मशीन पर शिफ्ट कर देते हैं. ये तब किया जाता है जब हमारे नेटवर्क का स्केल बहुत बड़ा हो. ऑब्वियसली इन स्मॉल स्केल नेटवर्क्स वी यूजुअली यूज स्टैंड अलोन, बट इन अ नेटवर्क वेयर यू हैव थाउजेंड्स ऑफ एंड पॉइंट्स ऑब्वियसली एक मशीन उतना लोड नहीं उठा सकेगी. सो यू विल हैव टू स्प्लिट द रोल्स अमंग मल्टीपल डिफरेंट नोड्स, दैट इज कॉल्ड डिस्ट्रीब्यूटेड डिप्लॉयमेंट. उसमें फिर एक प्राइमरी नोड होगी, एक सेकेंडरी नोड होगी, प्राइमरी एक्टिव यानी और सेकेंडरी स्टैंड बाय यानी, तो फिर प्राइमरी और सेकेंडरी का कॉन्सेप्ट आ जाएगा. ये जो डिस्ट्रीब्यूटेड डिप्लॉयमेंट्स हैं इन सब के बारे में तफसील के साथ डिस्कशन और उनकी जो लैब्स के हवाले से बातचीत है वो हम इंशाल्लाह अपने अपकमिंग कोर्स में करेंगे. यहां आप देख रहे हैं कि ये स्टैंड अलोन डिप्लॉयमेंट है, स्टैंड ऑन योर लेफ्ट हैंड साइड. स्टैंड अलोन डिप्लॉयमेंट में आप देख रहे हैं कि चारों पर्सोनास एक ही नोड पर इंस्टॉल्ड है, व्हेयरएज मल्टी नोड आइस में आप देखिए कि आपके सब पर्सोनास एक अलग अलग नोड के ऊपर इंस्टॉल्ड हैं, यानी अलग अलग फिजिकल मशीन्स हैं या अलग अलग वर्चुअल मशीन्स हैं और वो नेटवर्क के ऊपर कनेक्टेड है और थ्रू नेटवर्क वो आपस में कोऑर्डिनेशन करके अपना क्लस्टर अप करती हैं. तो दिस इज ऑब्वियसली इन लार्ज साइज्ड डिप्लॉयमेंट्स. सो हियर यू कैन सी अ स्टैंड अलोन डिप्लॉयमेंट. वंस अगेन वही बात है कि एक ही नोड है और उस नोड के अंदर पॉलिसी एडमिनिस्ट्रेशन भी हो रही है, पॉलिसी सर्विस नोड भी उसी में है और मॉनिटरिंग नोड एंड एडमिनिस्ट्रेशन नोड भी एक ही फिजिकल बॉक्स में है. दिस इज कॉल्ड स्टैंड अलोन डिप्लॉयमेंट. दिस इज काइंड ऑफ अ डिप्लॉयमेंट वेयर वी आर गोइंग टू यूज डिफरेंट नोड्स. दिस इज योर प्राइमरी एडमिन नोड एंड वी विल बी हैविंग अ सेकेंडरी एडमिन नोड समवेयर एल्स टू टेक ओवर. और इसके अंदर हम कुछ मिक्स एंड मैच भी कर रहे हैं. इसमें हमने पॉलिसी सर्विस नोड भी इस पे कोलोकेट की हुई है. सो दिस इज अ हाई लेवल आर्किटेक्चर
of node deployments when it comes to redundancy, जिसमें primary और secondary का concept आ जाएगा. इससे भी ज्यादा बड़े स्केल पे जाएं तो fully distributed deployment आ सकती है. एक data center में primary admin है, दूसरे data center में secondary admin है. एक data center में primary monitoring है, दूसरे data center में secondary monitoring है. और पॉलिसी सर्विस नोड्स हमने स्प्लिट की हुई है मुख्तलिफ एरियाज, मुख्तलिफ जियोग्राफिकल रीजंस में. एंड जस्ट टू लेट यू नो, ये जो पॉलिसी सर्विस नोड है, ये रेडियस और टेकएक्स प्रोटोकॉल की जो फंक्शनैलिटी है वो इसके अंदर है, पॉलिसी सर्विस नोड में. सो व्हेन यू विल कॉन्फ़िगर योर iOS और योर WLC और योर ASA और FTD Firepower टू यूज ICE, तो जो IP आप देंगे एज अ AAA सर्वर वो आप पॉलिसी सर्विस नोड का देंगे. और जो एडमिनिस्ट्रेशन नोड है ये वो IP होगा जिससे आप इसकी GUI ओपन करेंगे. यूजली स्टैंड अलोन डिप्लॉयमेंट में ये ऑल इन वन IP होता है. उसी IP से आप उसकी GUI भी ओपन करते हैं और उसी IP से आप उसको उसको एज अ AAA सर्वर भी यूज कर रहे होते हैं. बट जब डिस्ट्रीब्यूटेड डिप्लॉयमेंट होगी तो स्प्लिट हो जाएगा. ICE की फिर लाइसेंसिंग आ जाती है. इसमें बेस लाइसेंस है, प्लस है, एपेक्स है, एडमिनिस्ट्रेशन है, वर्चुअल मशीन का लाइसेंस है, evaluation license है, anybody can download with the help of your Cisco partner a virtual machine from Cisco's website. और Cisco आपको 90 days का full fledged evaluation license भी देता है जिसमें रहकर आप तमाम features की testing कर सकते हैं. So base license is a license which is required always. अगर आपके पास 500 computers हैं और आपने उनको ICE से कोई service, वो कुछ भी हो सकता है, कोई भी सर्विस आपने ICE से उनको देनी है, कंक्रेंट 500 एंडपॉइंट्स, तो आपको 500 बेस लाइसेंस लेने पड़ेंगे. यानी कि आप अगर किसी यूजर की बेसिक ऑथेंटिकेशन कराना चाहते हैं कि वो VPN से आए, कनेक्ट हो और उसका यूजर नेम पासवर्ड वेरीफाई हो जाए, तो इसके लिए एक बेस लाइसेंस चाहिए इस काम के लिए. वही यूजर अगर चाहेगा कि उसकी कंप्लायंस का भी चेक किया जाए कि उसमें एंटीवायरस प्रॉपरली इंस्टॉल्ड है या नहीं, तो फिर आपको नेक्स्ट लेवल के लाइसेंसेस चाहिए होंगे, क्योंकि ICE फिर उस यूजर को वो सर्विस नहीं देगा जब तक उसमें वो लाइसेंसेस नहीं डलेंगे. सो बेस लाइसेंस इज फॉर एनी टाइप ऑफ एक्टिविटी जो आप ICE से करना चाहते हैं. प्लस इज विद एन एड ऑन ऑफ प्रोफाइलिंग. प्रोफाइलिंग क्या चीज है कि इस डेटा को गैदर करना कि मेरे नेटवर्क में कितनी डिफरेंट तरह की डिवाइसेस कनेक्टेड है, जिसके बारे में हम एसेट विजिबिलिटी के तनाजर में बात करते हुए आए हैं. तो वो प्लस लाइसेंस होगा. तो एपेक्स लाइसेंस इज अबाउट कंप्लायंस, पोस्चर वैलिडेशन, हेल्थ चेक वगैरह. और डिवाइस एडमिनिस्ट्रेशन लाइसेंस चाहिए होता है जब आपने अपने राउटर्स और स्विचेस और वायरलेस लैन कंट्रोलर्स वगैरह की जो GUI है या CLI है उसमें जो लॉगिन होना है शेल में, उसकी ऑथेंटिकेशन के लिए. और वहां जाकर के आप आगे क्या कर सकते हैं और क्या नहीं कर सकते उसके हवाले से हमें डिवाइस एडमिनिस्ट्रेशन लाइसेंस चाहिए होता है. इफ यू आर यूजिंग अ वर्चुअल नोड ऑफ ICE, देन यू विल बी नीडिंग टू हैव अ वर्चुअल मशीन लाइसेंस एज वेल. वो डिपेंड करेगा स्मॉल है, मीडियम है या लार्ज. सो लाइसेंसिंग, समथिंग अबाउट लाइसेंसिंग ऑफ ICE. तो लाइसेंस ICE की जो कंजम्पशन है उसको समराइज कर लेते हैं, क्योंकि जब भी आप ICE का सोल्यूशन परचेज करते हैं तो उसमें लाइसेंसिंग का बड़ा कलीदी रोल है. सो इट सेज के परचेज लाइसेंसेस फॉर द नंबर ऑफ कंक्रेंट यूजर्स ऑन द सिस्टम. नंबर वन, अगर आपके पास 10,000 यूजर्स हैं लेकिन उनमें से इकट्ठे 500 ही कनेक्ट होते हैं तो आपको 500 लाइसेंस ही चाहिए. 10,000 यूजर्स में से अगर 10,000 के 10,000 कंक्रेंट आते हैं तो फिर आपको 10,000 लाइसेंस चाहिए होंगे. वंस द सेशन एंड्स द लाइसेंस इज रिलीज्ड फॉर रीयूज बाय अदर यूजर्स. इसका मतलब ये है कि ये लाइसेंसेस जो हैं वो किसी यूजर के साथ टाइड नहीं है. एक कंप्यूटर ए कनेक्ट हुआ, उसने पूल में से लाइसेंस यूज किया, वो कंप्यूटर ए चला गया, वो लाइसेंस पूल को वापस चला गया. कंप्यूटर बी आया तो वही लाइसेंस कंप्यूटर बी पूल से लेकर के अपना काम कर सकता है. सो दीज आर नॉट नेम्ड लाइसेंसेस यूजली जो प्रोडक्ट्स में होते हैं. अगर नेम्ड लाइसेंस हो तो फिर 10,000 यूजर्स हैं तो 10,000 कंक्रेंट आए या ना आए आपको 10,000 लाइसेंस लेने पड़ जाते हैं.
So base license is consumed for every active session. Har active session ke liye ek base license consume hoga. The same endpoint also consumes plus and apex licenses depending on the features that it is using. Matlab, wahi computer sirf basic authentication se aage nikal kar profiling ki zad mein aa gaya to profiling wala license consume hoga uske liye. Aur agar wo compliance check ki taraf badhta hai to compliance ka jo license hai wo apex license wo consume ho jayega uske liye. The endpoint consumes the base license before it consumes a plus and apex license. So kisi bhi endpoint ki profiling aur posture to baad mein hogi na, pehle to authentication authorization hogi. Aur authentication authorization mein jo license hai wo aapka sabse pehle consume hoga base. Isliye agar aapke paas 500 user concurrent aane hain to 500 base license aapko chahiye. अगर उन 500 के 500 को प्रोफाइलिंग भी करानी है तो आपको 500 प्लस लाइसेंस भी चाहिए. और उन 500 में से अगर आपने ओनली 250 का हेल्थ चेक करना है कि इनमें विंडोज कौन सी इंस्टॉल है और उसका पैच लेवल क्या है तो वो आप लाइसेंस एपेक्स के बस 250 ले लें. सो बेस जितने कंकरेंट हैं उनका टोटल टैली होना चाहिए और फिर प्लस और एपेक्स डिपेंड करता है कितने कंकरेंट आएंगे. So the endpoint consumes the plus license before it consumes an apex license. So ye ek order mein hai, pehle base hoga, phir plus hoga, phir apex hoga. To ICE ke architecture ko hum discuss kar rahe the. ICE ki agar solution ko summarize kiya jaye, to it is a policy enforcement AAA platform to enable secure access. It supports management plane and data plane controls using RADIUS and TechX. It provides management plane centralized controls for iOS and WLC. Yani aap user authentication kar sakte hain management plane pe, commands authorization kar sakte hain, commands accounting kar sakte hain. It provides data plane centralized controls for wired and wireless networks as well. Yani aap endpoint ki authentication kar sakte hain mac based, user ya machine based, certificate based, passive identity. Means अगर वो Microsoft Active Directory में already login है तो ICE उसको दोबारा से re-authenticate नहीं करेगी. It is well gelled up with AD. So endpoint authorization inline and offline, यानी आप dynamic VLANs push कर सकते हैं, आप ACL user to user push कर सकते हैं, security group tags push कर सकते हैं, आप threat centric information via policy platform exchange grid जो है वो आप दूसरी डिवाइसेस के साथ शेयर कर सकते हैं सो दैट दे कैन मेक डिसीजन बेस्ड अपॉन इट. इट प्रोवाइड्स डिवाइस प्रोफाइलिंग सर्विस. इट प्रोवाइड्स एंड पॉइंट कंप्लायंस यूजिंग पॉस्चर असेसमेंट सर्विस व्हिच इज एपेक्स लाइसेंस एंड थर्ड पार्टी इंटीग्रेशन फॉर इंफॉर्मेशन एक्सचेंज व्हिच इज माइक्रोसॉफ्ट की एडी, लिनक्स की एलडैप एंड स्टफ लाइक दैट. तो ये एक ऑन अ नटशेल आइस की जो सॉल्यूशन की जो समरी है वो है. और यही कमोबेश हमारा कोर्स भी है और यही वो सारी चीजें हैं जो हमने अपने कोर्स के अंदर इंशाल्लाह डिस्कस भी करनी है. सो लेट्स हैव एन ओवरव्यू ऑफ द कोर्स जिसको हम स्टार्ट करने जा रहे हैं. तो ये जो कोर्स है जी, दिस इज स्पेशली डिजाइंड फॉर नेटवर्क सिक्योरिटी इंजीनियर्स, वायरलेस नेटवर्क सिक्योरिटी इंजीनियर्स एंड सिस्को पार्टनर्स जिन्होंने मुख्तलिफ तरह की इंटीग्रेशन सर्विसेज अपने कस्टमर्स को देनी है और उनमें आइस कहीं ना कहीं उसका उसका रोल है, ये उनके लिए है. कोर्स कॉन्टेंट्स कुछ यूं हैं कि हम अपने इस कोर्स में आइस का आर्किटेक्चर और आइस की डिफरेंट टाइप्स ऑफ डिप्लॉयमेंट्स जिनका हमने इस बहुत कम टाइम में अहाता करने की कोशिश की, लाइक स्टैंड अलोन डिप्लॉयमेंट, डिस्ट्रीब्यूटेड डिप्लॉयमेंट, नोड क्या है, नोड टाइप क्या है, पर्सोनास क्या हैं, सर्विसेज क्या हैं, रोल्स जो उन पर रन हो रहे हैं, इन तमाम चीज़ों की डिटेल में डिस्कशन और उनकी लैब्स, ये हमारे कोर्स का हिस्सा है. यानी लैब से मुराद प्रिपेयरिंग आइस नोड्स. फिर अंडरस्टैंडिंग एंड एक्सप्लोरिंग आइस पॉलिसी फ्रेमवर्क, ये हमारे हिस्सा है.
डिस्कशन का, अंडरस्टैंडिंग एंड इम्प्लीमेंटिंग मैनेजमेंट प्लेन कंट्रोल्स, यानी हमने मैनेजमेंट प्लेन कंट्रोल्स एनफोर्स करना सीखने हैं यूजिंग टेकएक्स प्रोटोकॉल, जिसके जरिए हम शेल एक्सेस की ऑथेंटिकेशन कर सकते हैं, कमांड्स की ऑथराइजेशन कर सकते हैं, कौन किस वक्त लॉगिन हुआ और कौन सी कमांड चलाई उसकी अकाउंटिंग कर सकते हैं। ये सब कैसे कन्फिगर होता है फॉर अ सिस्को iOS, फॉर ASA, फॉर वायरलेस लैन कंट्रोलर, इन सब चीजों को किस तरह से मैनेजमेंट प्लेन के हवाले से हम आइस के साथ इंटीग्रेट कर सकते हैं और फिर इनको कंट्रोल कर सकते हैं, ये हमारे कोर्स का बहुत तफसील से हिस्सा है। इस कोर्स में हम डेटा प्लेन कंट्रोल्स डेफिनेटली डिस्कस करेंगे, उसमें सारा का सारा रोल रेडियस प्रोटोकॉल का है, रेडियस है, ईप है, ईप के वेरिएंट्स हैं लाइक ईप TLS, EAP, TTLS, EAP Fast, ये तमाम क्या हैं, इनमें सर्टिफिकेट्स का बहुत कलीदी रोल है, सर्टिफिकेट को बहुत तफसील से देखा जाएगा इसमें। फिर वायर्ड वायरलेस 802.1x फ्रेमवर्क इंप्लीमेंट होगा, वायर्ड वायरलेस मैक ऑथेंटिकेशन बाईपास, वायर्ड वायरलेस वेब ऑथेंटिकेशन, गेस्ट सर्विसेज BYOD, पॉस्चर वैलिडेशन एंड कंप्लाइंस की जो आइस के अंदर जो कॉन्फ़िगरेशन का तरीका का आ रहा है और उसमें क्या पॉसिबिलिटीज हैं, प्रोफाइलिंग क्या है, कैसे इनेबल की जाती है और प्रोफाइल डेटा की बेस पर पॉलिसीज कैसे बनाई जाती हैं, ये सारी की सारी चीज भी इस कोर्स का हिस्सा है। वी विल इंटीग्रेट अवर आइस विद माइक्रोसॉफ्ट एक्टिव डायरेक्ट्री और हम यूजर नेम और पासवर्ड्स को एक्टिव डायरेक्ट्री के साथ ऑथेंटिकेट कर सकते हैं फॉर काइंड ऑफ अ सिंगल साइन ऑन एनवायरमेंट। मशीन ऑथेंटिकेशन भी इसका हिस्सा है। मशीन ऑथेंटिकेशन मींस के वी हैव अ डिवाइस व्हिच इज पार्ट ऑफ एन AD, जिसने AD ज्वाइन की हुई है, तो हम AD से पूछ करके कि क्या ये मशीन एक्टिव डायरेक्टरी का मेंबर है, तो हम उसकी बेस पर डिसीजन मेकिंग कर सकते हैं। दिस इज ऑल्सो पार्ट ऑफ द कोर्स। और सम ट्रबल शूटिंग, क्योंकि आइस के अंदर ट्रबल शूटिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट, इफ थिंग्स गो रॉन्ग यू मस्ट नो कि एक एक फ्लो जो है कि एक यूजर वायरलेस से आया, किस AP पे कनेक्ट हुआ, आइस की कौन सी पॉलिसी से मैच होता हुआ इवेंचुअली उसको एक्सेस ग्रांट कर दी गई या एक्सेस डिनाई कर दी गई, तो उसको ट्रबल शूट करना हमें इन डेप्थ आना चाहिए एंड दैट इज देयर पार्ट ऑफ योर कोर्स। बेस्ड टोपोलॉजी जो हमने रखी हुई है इस कोर्स के लिए वो कुछ यूं है कि एक स्विच है कैटलिस्ट इन बिटवीन, वी हैव एन AP एंड अ वायरलेस लैन कंट्रोलर, कुछ हमारे पास वायरलेस क्लाइंट्स हैं, कुछ हमारे पास वायर्ड क्लाइंट्स हैं और वी विल बी हैविंग आइस नोड और नोड्स, इट रियली डिपेंड्स, और वी विल बी हैविंग अ माइक्रोसॉफ्ट एक्टिव डायरेक्टरी दैट विल बी इंटीग्रेटेड विद आइस और यूजर नेम और पासवर्ड्स जो हैं वो AD के यूज किए जा सकते हैं, लोकल यूज किए जा सकते हैं। ये हमारी एक बेस्ड पॉलिसी होगी, इसमें जरूरत के तहत एड्स रिमूव्स की जाएंगी सिनेरियो टू सिनेरियो। और ये जो हमारी बेस्ड पॉलिसी है ये हमारी रिमोटली एक्सेसिबल होगी इन केस अगर कोई रिमोटली लोग ज्वाइन करते हैं, ऑनलाइन क्लासेस लेते हैं, तो उसका तरीका कार ये होगा कि ये पूरी की पूरी टोपोलॉजी जो है टिल दीज एंड पॉइंट्स दीज लैपटॉप्स ये रिमोटली एक्सेसिबल होगी एंड यू कैन परफॉर्म ऑल दोज लैब्स जस्ट लाइक एज इफ यू आर इन आवर फैसिलिटी लोकली फिजिकली। और जो लोग फिजिकली यहाँ आ रहे होंगे क्लास सेशन के लिए, उनके लिए तो वो लैब ऑलवेज अवेलेबल होगी ही। जो स्केजुअल है और ड्यूरेशन है इस कोर्स की वो है 24 सेशंस, 1.5 आवर्स पर सेशन, डेढ़ घंटा हर सेशन का, एंड टोटल 36 आवर्स का ये कोर्स है। वी आर प्लानिंग टू हैव दीज सेशंस ऑन थर्सडे फ्राइडे सैटरडे ऑफ ईच वीक लास्ट 3 days यानी। और टाइमिंग्स जो हमने अभी रखी हैं वो 6:30 PM टू 8 PM पाकिस्तान टाइम जोन GMT+5 हैं। और वेन्यू हमारा ऑनलाइन भी है और ICT ट्रेनिंग्स लाहौर
का जो हमारा ट्रेनिंग फैसिलिटी है वो भी है, दोनों जगहों से बैक वक्त ये क्लास अटेंड की जा सकेगी। आवर स्टार्टिंग डेट ऑफ दिस कोर्स इज 19th November, विच इज कमिंग थर्सडे, एंड एंडिंग डेट डिसाइडेड इंशाल्लाह इज 9th January 2021. So this is all about today's session. Now I would unmute all of you, or aap agar koi sawal puchna chahein, you are more than welcome. हेलो सर, मेरी आवाज आ रही? जी जी जी। अच्छा सर, एक क्वेश्चन कुछ यूं है कि ऑलरेडी हम लोग यूज कर रहे हैं आइस, इसमें वर्चुअल मतलब ओवा इंस्टॉल करके हमने उसको यूज किया, हम उसकी सारी पॉलिसी अगर हम कोई हार्डवेयर लेते हैं तो क्या उसको एज इट इज उसमें माइग्रेट कर सकते हैं? इसमें कोई चैलेंज तो नहीं ज्यादा? नहीं, as far as the version is same, there is no challenge. आप configuration export करके import कर सकते हैं। आप कौन सा version use कर रहे हैं? Are you there? Any other question, ji? जी, आई थिंक वी डोंट हैव एनी क्वेश्चंस फॉर द मोमेंट, तो आई थिंक ठीक है जी। लेट मी चेक द चैट विंडोज, अगर वहां पर कोई सवाल है। जी प्लीज। आई थिंक वी आर डन। सबका बहुत शुक्रिया, थैंक यू फॉर योर टाइम एंड अटेंशन। इंशाल्लाह आई लुक फॉरवर्ड टू सी यू इन माय क्लास व्हिच इज गोइंग टू स्टार्ट एज वी डिस्कस्ड। फी अमान अल्लाह। थैंक यू सर, बाय।